जंगल में वैसे तो कई सारे जानवर हैं जो एक दूसरे की जान के दुश्मन बने रहते हैं, लेकिन इन सब में से हाइना वर्सेस लेपर्ड का नाम शायद सबसे ऊपर रखा जाना चाहिए, जिसका कारण है कि ये दोनों जानवर एक दूसरे को बराबर की टक्कर देते हैं और इसी वजह से इनकी लड़ाई भी बहुत ज्यादा खूंखार बन जाती है। ये दोनों जानवर कभी खाने को लेकर लड़ते हैं तो कभी अपने एरिया को लेकर भिड़ जाते हैं। मतलब ये है कि आए दिन इन जानवरों की लड़ाई होती ही रहती है। आज के इस वीडियो में हम इन्हीं दोनों जानवरों के बीच की लड़ाई पर बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। क्या आपको पता है कि बिल्लियों के परिवार के सदस्यों में से एक लेपर्ड की क्या खासियत होती है और इन जानवरों को आसपास के माहौल में छिपने में काफी ज्यादा आसानी क्यों होती है, जबकि बाकी जानवरों के साथ ऐसा नहीं होता? क्या आपको पता है कि लेपर्ड के पंजे इनको शिकार करने में किस तरह से मदद करते हैं? या फिर लेपर्ड आखिर इतने ज्यादा खतरनाक क्यों होते हैं? अगर नहीं तो इस वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि इन सब सवालों के जवाब हमारे पास है। अफ्रीका के जंगलों में बहुत सारे जानवर पाए जाते हैं, लेकिन उनमें से कुछ बहुत ही ज्यादा खूंखार और खतरनाक होते हैं, जिनमें शेर और जंगली कुत्ते भी शामिल है। लेकिन इनसे एक कदम आगे एक जानवर ऐसा भी है जिसकी अपनी एक अलग पहचान है और जिसका नाम है लेपर्ड। ये जानवर बाकी शिकारी जानवरों से इसलिए अलग होते हैं क्योंकि ये अपने आप में हंटिंग मशीन होते हैं। शिकार करने में जो चीज इन जानवरों की सबसे ज्यादा काम आती है वो है इनकी रफ्तार, जिससे वह किसी भी शिकार का पीछा करके उसको मौत की नींद सुला सकते हैं। लेकिन शिकार तभी संभव है जब कोई जानवर अपने टारगेट से ज्यादा करीब पहुंच सके। ऐसे में लेपर्ड अपने ब्लैक व ब्राउन चेस्टर्स यानी चक्कतों और अपने चमकीले रंगों की वजह से ही आसपास के माहौल में पूरी तरह से घुल जाते हैं और सामने वाले जानवर को नजर नहीं आते हैं। लेकिन क्या होगा अगर ये जानवर माहौल के हिसाब से खुद को भले ही ढाल ले, पर इसके कदमों की आहट से ही जानवर भाग जाए? यानी ऐसे में इस जानवर की सारी मेहनत खराब चली जाएगी। और इसीलिए इन जानवरों के पैरों की बनावट और इनका चलने का तरीका इस तरह का है कि ये बिना आवाज किए हुए अपने शिकार के नजदीक पहुंच सकते हैं और फिर एक ही झटके में हमला करके शिकार का खात्मा कर देते हैं। अगर इनके खाने की बात की जाए तो ये जानवर कोई भी मौका नहीं चूकते। ये जानवर खाने में किसी एक खास जानवर को पसंद नहीं करते, बल्कि मंकीज, बर्ड से लेकर ये राइनोस तक हर तरह के जानवर खा सकते हैं और जरूरत पड़ने पर मरे जानवर भी। जैसे कि इसने लगभग मरे हुए राइनो को देखा तो इसने इतने भारी जानवर को उठाकर पेड़ पर चढ़कर अपनी भूख मिटा ली। इसने ये नहीं देखा कि ये राइनो कितना सड़ चुका है या फिर इसका मांस कितना ज्यादा पुराना है। आपको शायद ये बात जानकर हैरानी होगी कि अपनी स्किन की वजह से ही लेपर्ड्स अपने आप को हर तरह के तापमान में ढाल लेते हैं। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात ये भी है कि जिस स्किन की वजह से ये जानवर खुद को जिंदा रख पाते हैं, उसी की वजह से इनकी जान भी जाती है। और इसका सबसे बड़ा कारण है हम इंसान, जो इनकी स्किन के खूबसूरत पैटर्न की वजह से इनका शिकार किए जा रहे हैं और लोग सिर्फ दिखावे के लिए इनकी स्किन को ओढ़ते हैं, जिस वजह से हम इंसान इन जानवरों की जान के दुश्मन बने हुए हैं। वैसे तो कई सारे ऐसे जानवर हैं जो बिल्लियों के परिवार के सदस्य को कड़ी टक्कर दे सकते हैं, जिनमें शेर जैसे जानवर भी शामिल है। लेकिन एक ऐसा जानवर भी है जो इनको बराबर की टक्कर देता है और इनकी जान का दुश्मन बना हुआ है। इसका नाम है हाइना। आपको क्या लगता है कि हाइनास की खासियत क्या है और इन जानवरों का शिकार करने का तरीका क्या है? क्या हाइनास रात के समय भी शिकार करते हैं या सिर्फ दिन में? बहुत बदनाम मगर रहस्यमयी हाइनास को कौन नहीं जानता, जो कि अपने शिकार करने की काबिलियत के लिए जाने जाते हैं। और ये जानवर शिकार करने के मामले में बाकी जानवरों से आगे इसलिए है क्योंकि ये जानवर ज्यादातर झुंड में ही शिकार करते हैं। यही चीज इन जानवरों को दूसरे जानवरों से स्पेशल बनाती है। एकता में कितनी शक्ति होती है, ये बात तो आपने सुनी ही होगी। इसी का जीता जागता उदाहरण ये जानवर भी है, जो कि बड़े से बड़े जानवर का कचुम्बर निकाल देते हैं, फिर भले ही वह ज़ीब्रा जैसा जानवर ही क्यों ना हो। आपको बता दे कि इन जानवरों के जबड़े बहुत ज्यादा ही खतरनाक होते हैं और अगर ये भी कम पड़े तो बचा कुचा काम इनके नुकीले दांत कर देते हैं। कुछ हाइनास दिन में शिकार करते हैं तो कुछ रात में।
कमाल है, ये जानवर दिन रात एक कर देते हैं अपना पेट भरने के लिए। अब जब इतना कुछ इन दोनों जानवरों के बारे में बता ही दिया है, तो आइए जानते हैं क्या हुआ जब इन दोनों जानवरों का आमना सामना हुआ और कौन किस पर भारी पड़ा। लेपर्ड वर्सेस हायना, जस्ट अ वार्निंग। इस वीडियो में जब हायना अपने रास्ते चुपचाप जा रहा होता है, तभी उसे एक लेपर्ड बैठा दिखता है, जिसको देखकर हायना रुक जाता है। हालांकि चुपचाप बैठे हुए लेपर्ड को अभी तक इस बात का बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है कि उसके पीछे हायना खड़ा है। वह तो अपने आप में ही मगन है, लेकिन तभी लेपर्ड को महसूस होता है कि उसके ठीक पीछे कोई जानवर खड़ा है, और जब वह हायना को देखता है तो तुरंत ही एग्रेसिव हो जाता है, जिससे कि हायना डर जाता है। और उधर लेपर्ड बैठे हुए अपने खूंखार दांत दिखा रहा होता है, जो कि सामने वाले जानवर के लिए एक खतरे का संकेत है। हालांकि ये लड़ाई अधूरी ही रहती है, शायद ये दोनों जानवर इस वक्त लड़ाई करने के मूड में नहीं है। लेपर्ड वर्सेस हायना, फाइटिंग फॉर फूड। इस वीडियो की शुरुआत में जब लेपर्ड हायना को शानदार दावत उड़ाते हुए देखता है, तो उसके भी मुंह में पानी आ जाता है। और फिर क्या था, वो तुरंत ही हमला बोल देता है। लेपर्ड शिकार पाने के लिए कुछ भी करने को तैयार है, और हायना भी अपना शिकार बचाने के लिए पूरी जान झोंक देने पर तुला हुआ है। इसलिए माहौल में गर्मी तो बढ़ेगी ही। लेकिन थोड़ी ही देर बाद जैसे ही हायना अपने शिकार से एक मांस का टुकड़ा निकालकर अलग होता है, हायना को बड़ी ही चालाकी से बेवकूफ बनाकर लेपर्ड शिकार लेकर पेड़ पर चढ़ जाता है। बेचारा हायना अपना सा मुंह लेकर वही खाली हाथ खड़ा रह जाता है। लेपर्ड इज बुलीड बाय हायना। इस वीडियो में हायनास ने लेपर्ड को नानी याद दिला दी, जिसमें 3 से 4 हायनास ने लेपर्ड को इतना ज्यादा परेशान किया कि वह चलने के काबिल भी नहीं रह गया। पहले तो झाड़ियों के बीच में हायनास ने लेपर्ड को पूरी तरह से अधमरा कर दिया, और फिर उसकी टांग पकड़कर उसको घसीटने लगा। थोड़ा बहुत नहीं, बल्कि लेपर्ड को काफी दूरी तक घसीटा। अब जाहिर है कि इस पूरे हमले से लेपर्ड बहुत ही बुरी तरह से जख्मी और परेशान हो चुका है। लेकिन शुक्र है अभी भी इस बड़े से जानवर की जान बची हुई है, और इसका खौफ अभी भी इन जानवरों के मन में बना हुआ है, क्योंकि जब ये एक बार गुर्राता है तो हायना को पीछे हटना पड़ता है। लेकिन हायनास एक बार फिर से लेपर्ड को घसीटते हैं, मगर कुछ ही देर बाद जब हायनास थोड़ा इधर उधर होते हैं, तब लेपर्ड एकदम बेहाल हालत में उठकर जाने लगता है। शायद अब तक आपको इस बात का अंदाजा लग गया होगा कि हायनास कितने ज्यादा खतरनाक होते हैं। लेपर्ड वर्सेस हायना, कांटे की टक्कर। बहुत ही ज्यादा करीब से रिकॉर्ड किए गए इस वीडियो में देखिए, पहले तो लेपर्ड एक वाइल्ड बोर को दबोच लेता है और उसकी सांसों पर काबू पाने की कोशिश करता है, और धीरे धीरे ऐसा लगने लगता है कि अब लेपर्ड ने इस छोटे जानवर पर अपनी पकड़ पूरी तरह से बना ली है। जब सब कुछ लेपर्ड के काबू में लग रहा होता है, तभी अचानक पीछे से एक नया मेहमान आ जाता है। ये एक हायना है जो कि गंध मिलते ही इस तरफ भागा चला आया है, और अब उसको भी इस जानवर में अपना हिस्सा चाहिए। हायना पहले तो वाइल्ड बोर के शरीर पर हमला करने के लिए जगह खोजता है, और फिर पीछे की तरफ से वाइल्ड बोर को खींचने लगता है। और हायना कितना ताकतवर होता है, इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि जब वह वाइल्ड बोर को पीछे से खींचता है, तो वाइल्ड बोर के साथ साथ लेपर्ड भी खींचा चला आता है। भाई मान गए, कितना ताकतवर जानवर हो सकता है एक हायना। इस बात का अंदाजा आप सभी लोगों को लग ही गया होगा। खैर, जब हायना को ऐसा लगता है कि वह अकेले शिकार नहीं खा पाएगा, तो वह एक नया तरीका ढूंढ निकालता है। दरअसल लेपर्ड की पकड़ मजबूत होने की वजह से वो शिकार पर एकदम चिपका रहता है। इसीलिए हायना वाइल्ड बोर को पूंछ की तरफ से ही नोचने की शुरुआत करने लगता है। यानी तुम भी खुश और हम भी। तो देखा आपने, जंगल के ये दो शिकारी जानवर जब आपस में टकराते हैं तो माहौल कितना खतरनाक हो जाता है। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो जाते जाते हमारे इस वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट में जरूर बताइएगा कि इनमें से कौन सा अटैक आपको सरप्राइजिंग लगा। और हाँ, अगर आपने अब तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर दे, और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे, ताकि आप तक हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द पहुंच जाए।